हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल स्मार्ट टाइपिंग क्लास। जैसा कि आपको पता है, मैं डेली टाइपिंग की वीडियो बनाता हूं, इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग। आज हम लोग वीडियो बनाएंगे हिंदी की, ठीक है, हिंदी टाइपिंग, वो भी यूपी पुलिस एंड ऑल अदर एग्जाम। तो ठीक है, टाइम वेस्ट ना करते हुए हम चलते हैं अपनी ब्राउज़र पर और हम लोग टाइपिंग करेंगे AR टाइपिंग पर, ठीक है, AR टाइपिंग। यहाँ से लॉगिन कर लेते हैं आईडी। यहाँ से हमने एग्ज़ाम सेलेक्ट करते हैं, चलते हैं हिंदी पे, ठीक है। हिंदी मंगल सेलेक्ट करते हैं, यहाँ से कोई पैराग्राफ ले लेते हैं 6 तारीख का, और यहाँ से हमने एक पैराग्राफ सेलेक्ट किया, पहला रेलवे के ऊपर। यहाँ से नेक्स्ट, और हमने हिंदी सेलेक्ट कर ली, ठीक है। और यहाँ से हमने टाइपिंग स्टार्ट। सबसे पहली चीज़ हमें ध्यान रखना है कि अपनी टाइपिंग स्पीड को बढ़ाना नहीं है, हमें एक्यूरेसी पे ध्यान रखना है। अगर हम एक्यूरेसी पे ध्यान रखते हैं तो हमारी स्पीड ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है, ठीक है। चलते हैं और स्टार्ट करते हैं। पहली वंदे भारत स्लीपर ट्रेन का जल्द आगमन 2027 तक प्रस्ताव। बुलेट ट्रेन परियोजना और कश्मीर व मिजोरम के दुर्गम क्षेत्रों में रेल लाइन का पहुंचना, ये सभी संकेत हैं कि भारतीय रेल सिर्फ यातायात का साधन नहीं, परिवर्तन की वाहक भी बन चुकी है। दरअसल यह खुद को नए मोर्चों पर पुनर्परिभाषित कर रही है। पिछले संकेत हैं, पिछले वर्ष ही इसमें कश्मीर घाटी व मिजोरम की राजधानी आइजोल, देश की उत्तर और पूर्व की अंतिम सीमाओं को शेष भारत से जोड़ा। यह देश के पहले ऊर्ध्वाधर लिफ्ट रेलवे समुद्री पंबन पुल तक पहुंची, जो पाक जल डंब मध्य
पर बना है और रामेश्वरम को दक्षिण में भारतीय मुख्य भूमि से जोड़ता है। वहीं पश्चिम में पश्चिमी समर्पित माल ढुलाई गलियारे पर वैतरणा से जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह तक बिछाई गई। 102 किलोमीटर लंबी नई पटरी पर पहली रेलगाड़ी चलाई गई। हालांकि इन उपलब्धियों के समानांतर सबसे बड़ी परीक्षा यातायात प्रबंधन और माल ढुलाई की है। त्योहारों और खास अवसरों पर यात्रियों की सहूलियत के लिए विशेष ट्रेनें जरूर चलाई जाती है। प्लेटफॉर्म पर भीड़ भीड़भाड़ के चलते भगदड़ जैसे हादसे भी हो रहे हैं। पिछले वर्ष नई दिल्ली स्टेशन पर हुआ ऐसा ही एक हादसा इसकी वानगी है। दरअसल क्षमता में वृद्धि के लिए अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत स्टेशनों का पुनर्विकास चल रहा है, पर यह लक्ष्यों से पीछे है।
कवच जैसी सुरक्षा प्रणालियां पूर्ण कवरेज से अब भी दूर है। इसके अतिरिक्त माल ढुलाई भारतीय रेलवे की रीढ़ है और इसकी कुल आय का 65% हिस्सा माल ढुलाई से आता है। लेकिन तथ्य यह भी है कि माल ढुलाई में फिलहाल सड़क परिवहन की तुलना में रेलवे की हिस्सेदारी महज 27% ही है, जिसे बढ़ाने की आवश्यकता है। हालांकि यह भी है कि एक हरित परिवहन प्रणाली के तौर पर रेल उम्मीद की किरण प्रस्तुत करती है, क्योंकि परिवहन उत्सर्जन बहुत बढ़िया कंप्लीट हो चुकी है टाइम से पहले 3 मिनट पहले टाइपिंग कंप्लीट कर दी। ठीक है, बस तो सबमिट करते हैं, देखते हैं स्पीड। एक्यूरेसी 100% क्वालिफाइड, देन माई स्पीड 26.22 पर मिनट वर्ड पर मिनट। ठीक है, तो दोस्तों मैंने बताया था आपको एक्यूरेसी मेन रोल प्ले करती है किसी भी काम को करने में, यानी टाइपिंग करने में। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरी वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी टाइपिंग स्पीड कमेंट में ज़रूर बताएं। थैंक यू।